जी अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं स्पेशल किस्म के पकोड़े। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पकोड़े जो हैं वो कैसे बनते हैं, ठीक है, और इसके लिए किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत होगी। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि सेम इसी तरह की रेसिपीज़ आप लोग देखते रहें तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो आइए टाइम ज़ाया किए बगैर हम लोग अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लोग लेंगे प्याज बारीक कटा हुआ, ये तकरीबन 2 अदद प्याज जो है वो हमने लिया है। इसके बाद हम लेंगे पालक और 10 से 15 हरी मिर्चें लेंगे कटी हुई बारीक, और एक आलू लिया है हमने बारीक कटा हुआ, और ये है मेथी जो हमने ऑलरेडी पहले काट के फ्रीज़ की हुई थी, ये है 2 चम्मच। अच्छा जी, इसके बाद मसाले नोट करें। सबसे पहले हम लोग लेंगे हरा ये सूखा धनिया है, उसके बाद ज़ीरा है, और फिर ये काली मिर्चें और थोड़ी सी अजवाइन एक चुटकी, और लाल मिर्चें और नमक। लाल मिर्चें तकरीबन 1 चम्मच है और नमक भी 1 चम्मच। और इसी तरह मैंने अनारदाना जो है उसको लेके भिगो के रख दिया था, और अब ये जो है वो आपके सामने है। इसी तरह तमाम सब्जियां जो हैं वो मैंने भिगो के अच्छी तरह से खुश कर ली हैं स्ट्रेनर में डाल के, और अब हम लोग इन चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा 2 प्याली बेसन। 2 प्याली बेसन में हम ये चीज़ें सारी जो है अपनी जो सब्जियां हैं वो हम लोग मिक्स कर लेते हैं, ठीक है। और इसके अंदर साथ ही हम ऐड कर देते हैं अब इसमें अनारदाना जो हमने ऑलरेडी धोकर सुखा लिया है, ठीक है। और इसके बाद अब हम लोग ऐड करेंगे इसमें हमारे तमाम सूखे मसाले। नमक और मिर्चें आप ज़रूरत अपने जायके के मुताबिक जो है वो उनकी मिकदार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर हम आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा पानी ऐड करते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। आप लोगों ने ये कोशिश करनी है कि एकदम से पानी ज़्यादा ऐड ना करें, बल्कि थोड़ा थोड़ा पानी जो है वो इसमें करके ऐड करें, क्योंकि ये जो मटीरियल है ये हमें थोड़ा सा गाढ़ा चाहिए। अगर ये मटीरियल ज़्यादा नरम हो गया तो पकोड़े जो है वो घी चूसना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो हम लोग ये कोशिश करेंगे कि हमारा जो मटेरियल है वो ज़्यादा नरम भी ना हो और ज़्यादा सख्त भी ना रहे, और यकजान हो जाए, तमाम मसाले जो है वो इसमें रच जाए अच्छे तरीके से। और इसलिए हम इसको देख ले जेंटली आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसको आहिस्ता आहिस्ता हम लोग मिक्स करते जाएंगे। अच्छा जी, अब इसको मिक्स करने के बाद हम लोग तकरीबन 20 मिनट के लिए जो है वो छोड़ देंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तकरीबन 4 पव्वे मैंने यानी कि 4 कप जो है वो मैंने ऑयल ले लिया, कुकिंग ऑयल, और इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया। ऑयल जब अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो हम इसमें जो हमने मटेरियल बना के रखा था पकौड़ों का वो आहिस्ता से इसमें चम्मच की मदद से डालना शुरू करेंगे। तो तकरीबन 1 चम्मच जो है वो आपने भर लेना है और इस तरीके से इसमें डालते जाना है। देखिए इस टाइम ऑयल हमारा फुल गर्म था, इसलिए ये जो आपको बबल्स जो है वो बनते नज़र आ रहे हैं। कोशिश करें कि जब आप लोग कोई भी चीज़ फ्राई कर रहे हो तो आंच जो है वो आपकी हल्की होनी चाहिए। अच्छा, ये हम आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आप देख रहे हैं कि पकौड़े हम लोगों ने इसमें डाली हैं। और आपने एहतियात ये करनी है कि आपने अपने हाथ को जलने से बचाना है, और दूसरी एहतियात ये है कि पकौड़े भी जलने से बचाने हैं, और हाँ आंच इसकी जो है वो आपने नॉर्मल रखनी है। इतनी आंच रखनी है कि वो कढ़ाई के नीचे नीचे पैंदे तक रहे।
पकोड़े जो है वो आपने गोल्डन ब्राउन करने हैं, ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करने। थोड़ी देर बाद हम लोग इसकी साइड जो है वो पलट लेंगे, ठीक है। पकोड़ों की साइड जो है वो उल्टा लेंगे ताकि ये दोनों तरफ से प्रॉपर जो है वो ब्राउन हो जाए। और इस चीज़ का आप लोगों ने ख़ास तौर पे ध्यान रखना है कि ये पकोड़े जलने नहीं चाहिए। अब ये देखिए जैसे नीचे से सेक लग गया पकोड़ों को, तो आहिस्ता आहिस्ता इनको हिलाते रहना कढ़ाई में। ये देखिए पकोड़ों को जो है हम लोग उल्ट लेते हैं। एक साइड जो है वो इनकी गोल्डन हो चुकी है। अब इसी तरह से जब हम इसको उल्टाएंगे तो दूसरी साइड भी इसी तरह इसकी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। तमाम पकोड़ों को आहिस्ता से हम इस तरह से उल्ट लेंगे। पकोड़ों को फ्राई करने के लिए नॉर्मली जो है वो लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टील या सिल्वर वगैरह की कढ़ाई का इस्तेमाल ना करें चीज़ों को फ्राई करने के लिए, क्योंकि अक्सर जो है वो उनके साथ जो भी आप चीज़ वगैरह फ्राई करते हैं वो बर्तन के साथ चिपकना स्टार्ट हो जाती है। ये देखिए जैसे अभी गोल्डन ब्राउन हो गया पकोड़ा, तो अभी हम लोग पकोड़ों को निकाल लेंगे, ठीक है। और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि पकोड़े एक चम्मच जो हैं वो एक चम्मच भर के डालें तकरीबन, क्योंकि पकोड़े ना सिर्फ अंदर बाहर से गोल्डन ब्राउन हो बल्कि अंदर से भी अच्छे तरीके से पक जाएं। अभी पकोड़ों में थोड़ी सी कसर है, इसको हम लोग मज़ीद थोड़ा सा फ्राई करेंगे। ये पकोड़े अब हमारे मुकम्मल तौर पर फ्राई हो चुके हैं। इन पकोड़ों को अब हम लोग डिश आउट कर लेते हैं। ले जी पकोड़े हमारे तैयार हैं और इनको अब हम लोग डिश आउट करते हैं और आप इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। ले जी पकोड़े इंतहाई लजीज और देखने में बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि इस तरह की रेसिपीज़ मज़ीद आपको देखने को मिलती रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।